आधी रात बारिश हो रही थी। सीमा घर में अकेली थी। अचानक किचन से बर्तन गिरने की आवाज आई। वो डरते हुए अंदर गई। सब कुछ ठीक था। जैसे ही वो वापस मुड़ी, उसके पीछे फ्रिज से खून से लिखा था, मैं यहां हूं। रीना कांपने लगी। उसने तुरंत पीछे देखा, कोई नहीं था। तभी उसका फोन बजा। उसमें उसकी ही फोटो आई, लेकिन फोटो में उसके पीछे कोई खड़ा था। धीरे धीरे वो चीज रीना के कंधे पर हाथ रख देती है और लाइट बंद। बस एक चीख और फिर सन्नाटा।